है। वैसे स्नान करना केवल हम मनुष्यों को ही अच्छा नहीं लगता है, बल्कि गौरैया भी धूल स्नान और जल स्नान करने में बहुत दिलचस्पी लेती है। और जैसा कि हम जानते हैं कि स्नान शरीर की सफाई के लिए ही किया जाता है, तो यह पक्षी भी इसी उद्देश्य से जल स्नान और धूल स्नान करती है, ताकि इसका शरीर साफ रहे और इसके शरीर में मौजूद परजीवी शरीर से बाहर निकल जाएं। इस पक्षी में लैंगिक द्विरूपता काफ़ी स्पष्ट होती है, अर्थात हम नर और मादा गौरैया को केवल बाहरी